लड़के को एक्सीडेंट देखने का बहुत ही शौक था। दोस्तों एक दिन वह सुबह सुबह मार्केट जा रहा था कि तभी उसने देखा कि सड़क पर काफी भीड़ जमा हुई है। ये देखकर वह लड़का भागकर उन लोगों के पास गया, लेकिन उसे देखने का मौका ही नहीं मिल रहा था। उसने बहुत कोशिश की लेकिन देख नहीं पाया। दोस्तों बहुत सोच विचार करने के बाद उसके दिमाग में उस भीड़ को कम करने का एक आइडिया आता है। दोस्तों वह लड़का जोर से चिल्लाता है कि हट जाओ सब, ये मेरा बाप है। दोस्तों उसका यह आइडिया काम कर गया, क्योंकि ये सुनते ही सब लोग पीछे हट गए। लेकिन जब उसने वहाँ देखा तो वह हैरान रह गया, क्योंकि दोस्तों वहाँ पर एक कुत्ता मरा पड़ा था।